हाँ तो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल राउत डेयरी फार्म पर डेयरी ज्ञान के इस नए चैनल पर। तो आपको हम बताने जा रहे हैं कि आज आपको मतलब कि डेयरी ज्ञान से रिलेटेड एक चीज़ बताने जाते हैं कि आपको डेयरी फार्म करना चाहिए नहीं करना चाहिए। प्रेजेंट टाइम मतलब प्रेजेंट कंडीशन ऐसे है कि आप डेयरी फार्म कर सके। तो मेरा मानना है कि आप अभी इस टाइम पे डेयरी फार्म चालू ना करें अगर आप नए हो तो, नहीं तो इतना ऊपर से गिरोगे, माँ कसम है ना, ज़िंदगी में कभी उठ नहीं पाओगे क्योंकि इतनी भयंकर कंडीशन ख़राब हो रखी है। 20 रुपये किलो चारा आप खिला नहीं पाओगे, मेरी गारंटी आप नहीं खिला पाओगे। हमारा खुद का जमा धंधा है यार, जिसमें बहुत प्रॉब्लम हो रही है। तो आपका तो आप नया चालू करना चाहते हो, इसलिए आप बिल्कुल मत ट्राई करो कि आप नया धंधा कर रहे हो और आप मतलब डेयरी फार्म कर लोगे। देखिए आप पीछे देख सकते हैं ना, कहाँ तो दिखाऊँ, देखो, देख रहे हो, पूरा जाव पड़ा है भाई, पूरा खेत खाली पड़े, पानी देखने को नहीं है, पीने का पानी हम रोज़ पानी है ना 200 रुपये का रोज़ पानी खरीद के लाना पड़ रहा है टैंकर। अब तो आप बताओ क्या कमाएंगे आप? 6,000 रुपये तो हम पानी में खर्च कर रहे हैं महीने के। इसलिए आपसे यही रिक्वेस्ट है, अभी डेयरी फार्म चालू ना करें। कुछ भी नहीं रखा है अभी डेयरी फार्म में, अच्छे से बारिश होने दो। अगर आपका पानी है, खेत है और आप कमा सकते हो, मतलब कि आपको लगता है कि 5-6 रुपये किलो चारा है तो आप लाओ और कमाओ, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन आप 20 रुपये किलो चारा नहीं खिला सकते। ये हमारा राजस्थान अजमेर की कंडीशन है, इसलिए आप इस चीज़ से बचें। बाद में कर लेना, कोई दिक्कत नहीं है, कौन सी जल्दी है, आने दो, सही मौका आने दो फिर करना। तो यही बताना था आपको। धन्यवाद।